तो गाइस आज हम खेलने वाले हैं, क्या खेलने वाले हैं? तो आज हम खेलने वाले हैं ट्रक मास्टर्स इंडियन। तो इस गेम के बारे में मुझे ज़्यादा कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आप इस गेम को तो पहचानते ही होंगे। तो इस गेम को जल्दी से स्टार्ट करते हैं। सीधा मैं ले चलता हूँ अपने ट्रक के पास। तो ये है हमारा ट्रक और सबसे पहले इंजन को स्टार्ट कर लेते हैं। ओ भाई क्या साउंड आ रहा है भाई। पहले आप लोग इस ट्रक को पूरा ध्यान से देख लो, फिर चलते हैं और यहाँ से निकलते हैं। आप लोगों को मैं इस ट्रक की फ्रंट लाइट दिखा देता हूँ। ये फ्रंट लाइट एंड ये इंडिकेटर दोनों, और ये बाकी के सिस्टम भी देख लो। इस पूरे गेम का हॉर्न सुन लो। तो अब यहाँ से निकलते हैं एंड अपनी जर्नी को स्टार्ट करते हैं। इस ट्रक का अंदर से कैसा व्यू आता है वो भी देख लो आप लोग। भाई साहब ये पूरी की पूरी गेम एकदम रियलिस्टिक लगती है। अगर आपका फोन ज्यादा से ज्यादा रैम वाला है तो इस गेम को जरूर ट्राई करना। तो अभी हम रोड पे आ चुके हैं और जल्दी हाईवे पर भी पहुंच जाएंगे। परसों जिस तरह मैंने तेरी राह तकी है परसों, यूं किसी ने तेरा रास्ता नहीं देखा होगा, यूं किसी ने तेरा रास्ता नहीं देखा होगा। ये देखो भाई इंडियन पेट्रोल पंप जो इस गेम को पूरा इंडियन का फील देता है। यहाँ से मैं लेफ्ट ले लेता हूँ। मेरा दावा है कि तुझ सा नहीं दिखा होगा, जिस तरह मैंने तेरी राह तकी है परसों, जिस तरह मैंने तेरी राह तकी है परसों, यूं किसी ने तेरा रास्ता नहीं देखा होगा, यूं किसी ने तेरा रास्ता नहीं देखा होगा। देखने वालों ने क्या क्या नहीं देखा। अभी हम ब्रिज पे चढ़ने वाले हैं। ओ चाचा बहुत जल्दी है क्या आपको? फुल स्पीड में? अरे ये भी अच्छा है, छोटी गाड़ी का फायदा उठा रहे हो। अरे भाई गायब ही हो गया, कौन सी स्पीड से जा रहा था? अरे वो व्हाइट कार तो गायब ही हो गई भाई। ब्रेक अच्छा हुआ ब्रेक लग गए, वरना सारा सामान टूट जाता या तो फिर मोड़ पे कहीं पर ठुक जाती। का साथ हो बस तुझे प्यार दूं। लोडिंग मैप, थोड़ा वेट करना पड़ेगा। जो कभी तुझको थाम लूं, इस तरह से तुझे पलकों में छुपा लूंगा मैं, इस यहाँ पे गाड़ी को भगाता हूँ। को मैं छुपा लूंगा मैं, मेरी आंखों में सिर्फ तेरा ही चेहरा होगा, मेरी आंखों में सिर्फ तेरा। तो हमारी मंजिल यहाँ पे आ चुकी है। वेलकम टू मीरूत। होगा। तो यहाँ पे हमें 2 बार लेफ्ट लेना है और हमारी मंजिल आ चुकी है।
जल्दी से पैसे देके इस वीडियो को खत्म करते हैं। तो यहाँ पे हमारी जॉब होती है कंप्लीट और इस वीडियो को भी करते हैं खत्म। तो यहाँ पे कैश एंड स्किल पॉइंट मिलते हैं, इसको क्लेम कर लेते हैं और बैक चलते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, सेफ रहना। ख्वाब है जब तक छाँव